अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हम अपने कोकाटील को कैसे हेल्दी रख सकते हैं और कैसे इनको बीमारियों से बचा के रख सकते हैं। तो सबसे पहले जो आपने करना है वो ये है कि आपने इनकी सफाई का, इनके केज की सफाई का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। जितना ज़्यादा केज साफ़ होगा उतने ही आपके बर्ड्स जो हैं वो सेहतमंद रहेंगे। तो आपने अपने केज की सफाई का ख़ास ख्याल रखना है। नंबर टू पे आपने क्या करना है कि आपने इन्हें रोज़ाना ताज़ा पानी जो है वो देना है। पहले वाला पानी जो है वो आप बाहर फेंक दें और इन्हें ताज़ा पानी दें। नंबर तीन पे ये है कि इन्हें आपने दानों के अलावा जो है वो वेजिटेबल्स भी देनी है, क्योंकि दाने अगर ये खाते रहें तो इन्हें कुछ जो ज़रूरी ग़िज़ाई अज्जा हैं उनकी कमी हो जाती है और ये बीमार पड़ जाते हैं। तो इसलिए आप इनको साथ में हरे पत्तों वाली सब्ज़ियाँ ख़ास तौर पे खुराक में ऐड करें, जैसे पालक है, धनिया है और बंद गोभी है। ये काट के आप इन्हें दे सकते हैं। ऐसा करें कि जब आप ये इन्हें देना चाहें तो दाने जो है वो 2-3 घंटे पहले केज से बाहर निकाल दें। जब इन्हें भूख लगी होगी तो फिर ये सब्ज़ियाँ जो हैं वो बड़े शौक़ से खाएँगे और इनको फिर किसी किस्म की ग़िज़ाई कमी जो है वो नहीं होगी। नंबर 4 पे जनाब आपने इनके केज में, ये आपको नज़र आ रहा होगा, कैल्शियम ब्लॉक पड़ा हुआ है, ये लाजमी रखना है। ये ख़ास तौर पे जो फ़ीमेल्स होती हैं इन्हें अंडे देने के लिए जो है वो इसकी ज़रूरत होती है, और वैसे भी दूसरे जो मेल बर्ड्स होते हैं उनके लिए भी ये इंतहाई ज़रूरी है। कैल्शियम एक बुनियादी जुज़ है इनकी खुराक का। नंबर 5 पे आपने ये करना है कि अगर आपका कोई बर्ड बीमार हो जाता है तो आप उस बर्ड को फ़ौरी तौर पे दूसरे बर्ड से अलहदा कर दें। नंबर 6, अगर आप कोई नया बर्ड लेके आते हैं तो ज़रूरी है कि उसे 3-4 दिन के लिए दूसरे जो आपके बर्ड हैं उनसे अलहदा रखें, ताकि हो सकता है वो बाहर से आने वाला बर्ड जो है वो बीमार हो, तो इस तरह आपका नुकसान हो, दूसरे बर्ड भी बीमार हो जाएं और कुछ बर्ड एक्सपायर हो जाएं। तो इसलिए बेहतर है कि उसे कुछ दिन के लिए अलहदा रखें। और आखिरी नंबर पे जो मैं आपको चीज़ बताना चाहता हूँ वो ये है कि आपने इन्हें सर्दी और गर्मी से बचा के रखना है। ख़ास तौर पे सर्दी से इनको बचाना ज़्यादा ज़रूरी है। जब धुंध का मौसम होता है या दिसंबर जनवरी में सख्त सर्दी होती है तो आप कोशिश करें कि इनको किसी बंद कमरे में रखें और इनके ऊपर, केज के ऊपर कपड़े वगैरह डाल दें। तो इस तरह जो है वो आपके बर्ड्स जो है वो बीमार नहीं होंगे और सेहतमंद रहेंगे। उम्मीद करता हूँ कि मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। आपका बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।